हूं केतन चावड़ा। वन पॉइंट ट्रीटमेंट में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे कफ के बारे में। अगर आपको खांसी है और साथ में आपकी सांस घुट रही है तो वन पॉइंट ट्रीटमेंट में इसका बहुत ही आसान सा तरीका है। वन पॉइंट ट्रीटमेंट में स्पास्मोडिक कफ विद डिस्पोनिया के लिए आपको बियोल मैग्नेट लेना है जिसके दो साइड है, येलो और वाइट, और आपके हाथ के बैक साइड के GV10 पॉइंट पे मैग्नेट का येलो साइड सर्जिकल टेप से स्टिक करना है और वाइट साइड आपकी तरफ रहेगा। सर्जिकल टेप आपको पास के मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा। बियोल मैग्नेट और चार्ट ऑर्डर करने के लिए हमारे वीडियो डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स देखिए। हमारे और भी वीडियोस देखने के लिए लॉग ऑन कीजिए www.lionsactiontv.com। हमारे YouTube चैनल सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। नमस्कार दर्शकों, मैं हूं केतन चावड़ा। वन पॉइंट ट्रीटमेंट में आपका स्वागत है। अगर आपको सिंपल स्पास्मोडिक कफ है तो वन पॉइंट ट्रीटमेंट में इसका बहुत ही आसान सा तरीका है। वन पॉइंट ट्रीटमेंट में सिंपल स्पास्मोडिक कफ के लिए आपको बियोल मैग्नेट लेना है जिसके दो साइड है, येलो और वाइट, और आपके हाथ के बैक साइड के GV11 पॉइंट पे मैग्नेट का वाइट साइड सर्जिकल टेप से स्टिक करना है और येलो साइड आपकी तरफ रहेगा। सर्जिकल टेप आपको पास के मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा। बियोल मैग्नेट और चार्ट ऑर्डर करने के लिए हमारे वीडियो डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स देखिए। हमारे और भी वीडियोस देखने के लिए लॉग ऑन कीजिए www.lionsactiontv.com। हमारे YouTube चैनल सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। नमस्कार दर्शकों, मैं हूं केतन चावड़ा। वन पॉइंट ट्रीटमेंट में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे नर्वस कफ एंड डिस्पोनिया के बारे में। अगर आपको यह तकलीफ है तो वन पॉइंट ट्रीटमेंट में इसका बहुत ही आसान सा तरीका है। वन पॉइंट ट्रीटमेंट में नर्वस कफ विद डिस्पोनिया के लिए आपको बियोल मैग्नेट लेना है जिसके दो साइड है, येलो और वाइट, और आपके हाथ के फ्रंट साइड के CV6 पॉइंट पे मैग्नेट का येलो साइड सर्जिकल टेप से स्टिक करना है और वाइट साइड आपकी तरफ रहेगा। सर्जिकल टेप आपको पास के मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा। बियोल मैग्नेट और चार्ट ऑर्डर करने के लिए हमारे वीडियो डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स देखिए। हमारे और भी वीडियोस देखने के लिए लॉग ऑन कीजिए www.lionsactiontv.com। हमारे YouTube चैनल सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। नमस्कार दर्शकों, मैं हूं केतन चावड़ा। वन पॉइंट ट्रीटमेंट में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे ड्राई हैकिंग कफ के बारे में। यानी अगर आपको सूखी खांसी है तो वन पॉइंट ट्रीटमेंट में इसका बहुत ही आसान सा तरीका है। वन पॉइंट ट्रीटमेंट में ड्राई हैकिंग कफ के लिए आपको बियोल मैग्नेट लेना है जिसके दो साइड है, येलो और वाइट, और आपके हाथ के फ्रंट साइड के CV16 पॉइंट पे मैग्नेट का येलो साइड सर्जिकल टेप से स्टिक करना है और वाइट साइड आपकी तरफ रहेगा। सर्जिकल टेप आपको पास के मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा। बियोल मैग्नेट और चार्ट ऑर्डर करने के लिए हमारे वीडियो डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स देखिए। हमारे और भी वीडियोस देखने के लिए लॉग ऑन कीजिए www.lionsactiontv.com। हमारे YouTube चैनल सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। नमस्कार दर्शकों, मैं हूं केतन चावड़ा। वन पॉइंट ट्रीटमेंट में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे वूपिंग कफ के बारे में, जिसे हम कुत्ता खांसी भी कहते हैं। अगर आपको ये बीमारी है तो वन पॉइंट ट्रीटमेंट में इसका बहुत ही आसान सा तरीका है। वन पॉइंट ट्रीटमेंट में वूपिंग कफ, जिसे हम कुत्ता खांसी भी कहते हैं, आपको बियोल मैग्नेट लेना है जिसके दो साइड है, येलो और वाइट, और आपके हाथ के फ्रंट साइड के LU1 पॉइंट पे मैग्नेट का वाइट साइड सर्जिकल टेप से स्टिक करना है और येलो साइड आपकी तरफ रहेगा। सर्जिकल टेप आपको पास के मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा। बियोल मैग्नेट और चार्ट ऑर्डर करने के लिए हमारे वीडियो डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स देखिए।
हमारे और भी वीडियोस देखने के लिए लॉग ऑन कीजिए www.lionsactiontv.com। हमारे YouTube चैनल सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।